हम है भूत। वेलकम टू द ब्लॉग। बाहर भूत। हम जाने वाले हैं बाहर। चलो। क्या हुआ? अबे वो दम रुक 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 रुक। इसको फेंक, इसको फेंक, इसको फेंक। क्या हो रहा है? देखो इतना स्ट्रगल हो रहा है। स्ट्रगल बहुत है क्या? अबे वो दब गया था बेचारा। मैंने कहा था। जाएंगे कैसे? बहुत भयंकर आया। और करो और तुमको मजा ये जाएंगे। अरे रुक जा रुक जा। अरे ये लो हो गया ना। हो गया पार हो जाएंगे, पार हो जाएंगे, पार हो जाएंगे धीरे धीरे। वेलकम टू द व्लॉग। हाउ आर यू फीलिंग? वेरी नाइस। लेट्स गो लेट्स गो। चलो चलो। शिवानी क्या? आइए। वो भेजा तो मैंने देख। अरे तुम्हारा जोड़ीदार अभी दब गया था। अरे बाप रे। अरे नहीं जा पाएंगे भाई। नहीं जा पाएंगे ऐसा कमल का कहना है, लगता है। अरे बेलचा लेके चले क्या? निकालते चले। और देखिए बहुत कोशिश के बाद बहुत मुश्किल से कमल, ये देखिए कोई चल नहीं पा रहा है। देखिए हमारा गांठ छिपी हो गई। ये देखिए पूरा अंदर जा चुका है। कुछ लग नहीं रहा, नीचे ही लग रहा है। कुछ पहन लेंगे ना। हाँ राइट। इधर देखिए सिर्फ यही हो गया है। पूरा दरवाजा हमारा आधा से ज़्यादा हो चुका है। चलो भाई चलो चलो चलो। कोशिश कर रहे हैं अपन, देख रहे हैं पूरा बर्फीला समा हो चुका है। कमर तक बर्फ है। कमर तक बर्फ है। अरे बाप रे बाप। ये देखिए पैर वैर सब। तो हम लोग का पहला सब्जेक्ट फेलियर हो चुका है। क्या भाई भयंकर फेल हुए ना अपन? और क्या यार, कमर तक बर्फ थी। देखिए हम लोग पूरा पैर तक बर्फ में आ गए। अब नहीं जाने वाला मैं, तुम लोग जाओ। एक और कोशिश किया जाएगा। ऐसा भूत बन के जा रहे थे, फिर भी असफल हुए हैं। कोई बात नहीं। पहली बार जाने का तो फेलियर हो चुका है, लेकिन अपन ने दूसरा दिमाग लगाया है, क्योंकि बर्फ घुस जा रही है पैरों में। तो अभी हम अंदर से एक जीन्स पहने हैं, उसको उठाएंगे। रेडी फॉर राउंड 2 के लिए बस मैं रेडी हो ही रहा हूँ। ये हमारा प्लास्टिक होता हुआ तो बांधा जाए इसको, और इसके ऊपर से पैंट को चढ़ाया जाए। आकाश चाहिए तो थैली रेडी। थैली नहीं है मैंने। अब ये मौजा नहीं, थैली मैंने कहा बस। हाँ ठीक है। टेस्ट करना ना भाई, ये भी टेस्ट हो जाएगा। ठीक है। नहीं भी तो ऐसे थैली है चलिए। हाँ। कहाँ है? लो ना, वो भी बोला तो सही। कहाँ उधर है? और ये कॉन्डम दे दो रास्ता भी। अपन अब रेडी हो गए हैं। पर तुम्हारे पैर के लिए यही चाहिए रहेगी। अरे अगर तुम्हारे फिर से पैर के फेलियर लिए होता है भाई, तो फिर अलग कहानी होगी, फिर हम बताएंगे आपको। पतली है ना। अरे नहीं, फिलहाल ये के कौन लिए सी दो बोल गरीब लोग है? थैली पे लड़ाई कर रहे हैं। दिखा दिया जाए 2 गरीब लोगों को। एक को देखिए अब ये थैली लगाता हुआ। हाँ भाई, एक पैर में लग गया क्या? ये देखिए ये दूसरे पैर में लगा रहा है। एक पैर में इन्होंने लगा लिया है थैलियाँ। वेरी नाइस। अब ये दूसरे पैर में लगा रहे हैं। मेरा दोनों थैली से तैयार है। ये भी थैली खेल रहे हैं। और ये भाई साहब का मौजा बहुत अच्छा प्रीमियम क्वालिटी का है। और बहुत कुछ ट्राई करते हुए आइए, सारा टेस्टिंग आज हो ही जाएगा एक्सट्रीम वेदर में। लेट्स गो। सर पे कफन बांध के निकल रहे हैं। ये हमारे मित्र नंबर 1 कमल टेकवानी, मित्र नंबर 2 चारों ने जो है पास देख लिया आशुतोष रस्तोगी, और मित्र नंबर 3 यहाँ पे आ गए हैं। चलो ये भी तैयार है। पहले हमारा कैप्टन साहब, उसके बाद में कमांडोज। ये फावड़ा ले लो। फावड़ा लेने ले लो। नहीं, हमरा क्या लोग हैं? और देखिए, देख रहे हैं कितना देखिए यहाँ फ्रॉस्ट बाइट भी हो सकता है आपको। बहुत ही जोर से हवा चल रहा है। संभाल के चलने की बहुत आवश्यकता है। ये देखिए इन गरीबों को। मेरे पैर पे क्यों रख रहे हो? क्या हुआ? रुक जा। जाम हो चुके हैं क्या? जाम। अबे याद है चलना है। रास्ता ढूंढो, रास्ता। बैक हो। अबे कुछ दिख ही नहीं रहा आगे का, चलोगे कैसे? अरे रास्ता ढूंढेंगे। अरे विजिबिलिटी आएगी चल। आएगी। कुछ और नहीं तो विजिबिलिटी आएगी। चश्मे पे भी कुहासा जम गया है। चलो रेगिस्तान लग रहा है, बर्फ का रेगिस्तान।
और देखिए बहुत मुश्किल हो रही है चलने में, जहाँ पैर डाल रहे हैं वही धंस जा रहे हैं। तुम बताओ मत। बहुत मुश्किल से अपन चल रहे हैं। यही होता है अगर आप ऐसे ठंडे देश पे आते हैं पढ़ाई करने, तो पढ़ाई से ज़्यादा स्ट्रगल अलग चल रहा है इधर। और देखिए यहाँ तक, और देखिए यहाँ से कितना गैप है अचानक से। और देखिए अब गाड़ी के बगल में यहाँ देखिए कम बर्फ़ है, यहाँ देखिए कितना बर्फ़ है। हम लोग जो आए हैं वो दिख रहा होगा आपको, कुछ दिख नहीं रहा है। रुक जाओ, पास आने दो, विजिबिलिटी जा रहा है, समझ नहीं आ रहा है। कैमरा को साफ करना पड़ेगा बीच में। हाँ भाई, देख रहे हैं हम कैसे ये आप देख सकते हैं क्या हाल हो गया है। बर्फ पे बैठा हुआ इंसान, ये एक इंसान यहाँ, कितना मुश्किल है। अपन गिर जा रहे हैं, इधर रेस्ट लिया जा रहा है। मात्र 50 मीटर में हमें रेस्ट लेना पड़ रहा है। हाँ सही बात बोल रहा है, कार के सहारे चलो। देख रहे हो हमारा पैर कितना कितना अंदर डूब जा रहा है, बहुत मुश्किल हो रही चलने में। ये हमारा दोस्त अभी तक कैप्टनशिप कर रहा था, अभी थक गया है। देखिए इनका स्ट्रगल, देखिए देखिए कैसे इनका पैर चल रहा है, देख रहे हैं। कुछ दिख नहीं रहा अब तो। ये देखिए थकान में बर्फ में ही बैठता हुआ इंसान, देखिए बहुत ही हालत बड़ी हो गई है। ये वाली रोड पे ज़्यादा नहीं होगा। हाँ क्या भयंकर हालत है। कैसी अपन जिस रास्ते से आए हैं वो रास्ता ही बन गया है। अपने को थोड़ा कार के बगल में बर्फ थोड़ा कम जमता है। देख रहे हैं यहाँ पे थोड़ा बर्फ कम जमता है क्योंकि हवा की वजह से ऐसा होता है। हालत ख़राब हो रही है, थकान अलग हो रही है। यहाँ थोड़ा कुछ दिख नहीं रहा है, कहाँ गए मेरे दोस्त? हाँ थोड़ा दूर दिख रहे हैं। चश्मे पे तो पानी जम गया, इसी तरीके से देखना पड़ रहा है। फ़ोन में पूरा पानी पानी घुस गया है। बाप रे बाप, हालत ख़राब हो जानी है। तो अभी देख सकते हैं कैसा सब कैसे हो गए हैं गोरे गोरे। ये देखिए हम भी पूरे गोरे गोरे हो गए हैं। देखिए ना कभी खुला रहेगा मुझे लग रहा है। लाइट जला हुआ है स्टोर में। ये हिम्मत कर रहा है, थोड़ा रेस्ट ले रहा है। चलो चलो कोने पे खड़े होते हैं। देख रहे हो हमारा चेहरा बर्फीले, मुंह में बर्फीला है समा। चश्मा उतार लिया गया क्योंकि विजिबिलिटी तो ऐसे भी नहीं था, आगे से कुछ भी दिख भी नहीं रहा है, तो चश्मे की जरूरत ही नहीं बनती है। अब हम लोग ऐसे ही चल रहे हैं सिर्फ इतने समय ऐसे लिटरली। हम अभी बस 150-200 मीटर आए हैं और हमारी हालत इतनी ख़राब है कि हम बता ही नहीं पाएंगे। अभी देखो कभी लेफ़्ट हो जा रहा है, कभी राइट हो जा रहा है, कभी डूब जा रहे हैं। देख रहे हो क्या हो गया? सब कुछ है ना भाई, कुछ भूल तो नहीं गया? चश्मा यहाँ है, गोप्रो यहाँ है, फ़ोन हाथ में है। क्या हो गया? अरे एंट्री तो ये देखो, ये हमारा यूनिवर्सिटी का स्टोर था, कन्वीनियंस स्टोर। इसका पूरा दरवाज़ा देख रहे हैं आप किस लेवल तक ब्लॉक हो गया है। तो इतना भयंकर ब्लॉकेज के बाद भी अंदर लाइटें जल रही है। लगता है पीपल आर ट्रैप्ड हियर, लेट्स गो। आओ किसी की मदद करें और कोई ट्रैप हो तो। ये देख रहे हो, ये दुकान मस्त लगा हुआ है और यहाँ पेट्रोल पंप है जिसमें अनफॉर्चुनेटली अब कोई गाड़ी नहीं आ सकती। देख रहे हो आप ये हमारा रास्ता तो ये हमारा रास्ता है। यहाँ मिस्टर कमल रेस्ट लेते हुए आकाश और रस्तों की रास्ता बनाते हुए। यहाँ पे थोड़ा बर्फ़ कम है, देख रहे हैं पैर में कितना कम है।